आवाज़ें बुलंद नारे सलवात
پیغمبر اسلام لوگوں کے سامنے پیش کرتے رہے. تو یہ قرآن مجید کے جس کا پڑھنا اور سننا, قرآن مجید کے الفاظ کو دیکھنا سب کچھ عبادت ہے. اور اسی قرآن مجید کے اندر اللہ نے اہل بیت کے فضائل کو سمو دیا. لوگ عام لوگ شعر پہ بہت داد دیتے ہیں, ایک شعر پڑھ دیجئے تو بہت داد ملتی ہے, لیکن اللہ نے گرامی قرآن مجید کے پڑھنے کے بعد کوئی داد نہیں دیتا, یہ ایک سمجھ میں نہیں آتا. جبکہ قرآن مجید کے اندر اللہ قصیدہ پڑھ رہا ہے. کیوں؟ اس کی وجہ کیا ہے وہ بھی سن لیجئے. قرآن مجید ہم کو سمجھ میں نہیں آتا اور وہ زبان ہم کو سمجھ میں آتی ہے, تو ہم کیوں نہ پھر قرآن مجید کو سمجھیں اور سمجھ کے پھر اللہ تعالیٰ کو داد دیں, اس کی حمد و ثنا کریں کہ اللہ نے اہل بیت علیہ السلام جیسی مخلوقات کو پیدا کیا جو بہترین مخلوق ہے. تو خیر یہ ایک بات ہو گئی. تو قرآن مجید کے اندر اہل بیت علیہ السلام کے فضائل موجود ہیں. مجھے بہت زیادہ دور آپ کو لے کر نہیں جانا ہے, ایک بہت ہی مشہور معروف واقعہ آپ کے سامنے پیش کر کے مجلس کو تمام کر دوں گا. وہ مشہور معروف واقعہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ امام حسن علیہ السلام بیمار ہوئے. جب یہ دونوں شہزادے بیمار ہوئے تو مولا کائنات نے اللہ کی بارگاہ میں نظر مانی, اے پالنے والے خدا یہ دونوں شہزادے میرے جب شفا پائیں گے یا تو جب ان کو ٹھیک کر دے گا تو پھر ہم تین روزے رکھیں گے. مولا کائنات نے تین روزہ رکھنے کی منت مانی. کب؟ جب میرے دونوں بیٹے پروردگار شفا پا جائیں گے تو میں تین روزے رکھوں گا. تو وہ دن آیا, اللہ تعالیٰ نے دونوں شہزادوں کو شفا پہنچائی. تو اب جب شفا ملی تو نظر کو بھی پورا کرنا ہے. اب یہ وہ وقت ہے کہ جب مولا کائنات علیہ السلام کے پاس خزانے میں اتنا نہیں ہے کہ آپ بخوبی جو ہے وہ انجام دے سکیں. تو تاریخ میں لکھا ہے کہ مولا کائنات قرض لے کر آئے اور باہر سے آٹا خریدا. آٹا خریدنے کے بعد گھر میں لے جا کے رکھا اور بی بی سیدہ نے ان کی روٹیاں بنائی. روٹیاں جب بنائی تو اذان گرامی اب دیکھ رہے ہیں, توجہ فرمائیے گا, روزہ رکھنے والوں میں کون کون ہے؟ مولا کائنات علیہ السلام, بی بی سیدہ اور آپ کے گھر کی کنیز فضات, اور انہی کے ساتھ ساتھ وہ دونوں شہزادے بھی شامل ہیں کہ جو بیمار تھے, ابھی ان کو شفا ملی ہے. تو روزہ رکھا, بی بی سیدہ نے روٹیاں تیار کیں, افطار کا وقت قریب آیا تو دسترخوان بچھایا گیا. افطار کرنے کے لیے یہ حضرات بیٹھے. اب جیسے ہی روٹی کا لقمہ توڑ کر اپنے منہ تک لے جانا چاہتے تھے کہ اتنے میں کسی نے دخل بات کیا. تو فوراً جا کے پوچھا کون, تو آواز آئی, میں مساکین میں سے ایک مسکین ہوں. تو جو فرما رہے ہیں, میں مساکین میں سے میں ایک مسکین ہوں, میرے پاس کھانے کا انتظام نہیں ہے, میں بھوکا ہوں, میں پیاسا ہوں. اب وہ جو روزہ دار تھے جو ابھی افطار کرنے کے لیے لقمے کو اٹھایا تھا, مولا کائنات نے سب سے پہلے اپنی روٹیاں مسکین کے حوالے کر دیں. جب مولا کائنات نے روٹیاں حوالے کر دیں تو پھر مولا کائنات کو دیکھتے ہوئے بی بی سیدہ نے اپنی روٹیاں دے دیں. بی بی سیدہ کو دیکھتے ہوئے جناب فضا نے اپنی روٹیاں دے دیں, اور اسی طریقے سے پھر دونوں شہزادوں نے بھی اپنی روٹیاں دے دیں. پانی سے افطار کر لیا گیا. ایک دن اسی طریقے سے گزرا. جب دوسرا روزہ بھی رکھنا ہے تو دوسرا روزہ رکھا گیا. افطار کا وقت قریب آیا تو ایک مرتبہ جیسے ہی افطار کرنا چاہتے تھے اتنے میں کسی نے دخل بات کیا. پوچھا کون؟ کہا میں مدینے کے یتیموں میں سے ایک یتیم ہوں, مجھے کھانا چاہیے. پھر وہی عمل دہرایا. مولا کائنات نے روٹی اٹھا کر یتیم کے حوالے کر دی.
मौलाए कायनात को देखते हुए बीबी सैयदा ने अपनी रोटी हवाले कर दी। यहाँ तक कि जितने रोजादार हैं सबने अपनी रोटियां यतीम के हवाले कर दी। पानी से इफ्तार कर लिया गया, तवज्जो रखेगा। जब तीसरा दिन आया तो रोजा रखने वालों ने रोजा रखा इन सब ने, और इफ्तार का वक्त तो करीब आया। जैसे ही रोटी का लुकमा तोड़कर मुंह तक लेकर जाना चाह रहे थे, अभी फिर किसी ने दफ्तर बात किया, पूछा कौन? कहा मैं मदीने के असीरों में से एक असीर हूँ, मैं भूखा हूँ, मैं प्यासा हूँ, मुझे खाना चाहिए। फिर इन रोजादारों ने अपनी अपनी रोटियां उस असीर के हवाले कर दी और पानी के जरिए इफ्तार कर लिया गया। तो जो फरमा रहे हैं दाने ग्रामी, अब जब तीन दिन गुजर चुका तो पैगंबर इस्लाम अपनी प्यारी बेटी के घर पे तशरीफ लाए और आने के बाद दरियाफ्त किया कि क्या हाल है, दोनों शहजादे ठीक हो गए हैं? तो बताया बीबी सैयदा ने कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, ये मैं अपनी तरफ से कह रहा हूँ, बीवी तो बेटा ही कहेंगी, मेरे दोनों बेटों को अल्लाह ने शिफा दे दिया और मन्नत मानी थी, हमने तीन रोजे रखे लेकिन हर रोज कोई ना कोई मसलन पहले दिन मिस्कीन आ गया, दूसरे दिन यतीम आ गया, तीसरे दिन असीर आ गया। अब जैसे ही इफ्तार करना चाहते थे वो फौरन आकर दाखुल बाप करता था और मांगता था, हमने उनके हवाले रोटियां कर दी। ये हसनैन अलैहिस्सलाम जो अभी शफायाब हुए थे, इन्होंने भी अपनी रोटियां उनके हवाले कर दी, मांगने वाले के हवाले कर दी। अब हसनैन अलैहिस्सलाम वो हैं जो अभी लड़ रहे हैं। तो अजीजाने गिरामी, अब जैसे ही पैगंबर इस्लाम ने ये सुना, अपने दोनों हाथों को अल्लाह की बारगाह की तरफ उठा के कहा, अय पालने वाले खुदा, ये तेरे नबी की जुर्रियत हैं, ये तेरे नबी की औलाद हैं, इन्होंने तेरी खुशनुदी के लिए रोजा रखा, तीन दिन भूखे रहे, जहमतें बर्दाश्त की हैं, और लिहाजा तू इनको गजा का इंतजाम नहीं करेगा, क्या तू इनके लिए गजा का इंतजाम नहीं करेगा? तो अजीज आने की नामी, अब वाकये का आखिरी जुमला, अल्लाह की तरफ से आवाज आई, हमने दोहरा इंतजाम किया है, पहले ये कि जन्नत की गिजा इनके लिए भेज दिया, जन्नत की गिजा आ रही है और आप खामोश हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नारे हैदरी इनके लिए भेज दिया, दूसरे हमने पूरा सूरह हल अता इनके शान में नाजिल कर दिया, उसके बाद आयत नाजिल हो रही है, वही तमून तआम अला हुब्बे मिस्कीन व यतीम व असीरन, यानी जो कुछ ये मिस्कीन को, यतीम को, असीर को खिलाते हैं वो बंदों की मोहब्बत में नहीं बल्कि अल्लाह की मोहब्बत में खिलाते हैं। अजीजो, तो मैंने कहा ना कि कुरान मजीद के अंदर अल्लाह ने अहले बैत अलैहिस्सलाम के फजाइल को समो दिया है, और उन्हीं शख्सियतों में, रोजा रखने वालों में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शख्सियत है, बहुत ही बाअज़मत शख्सियत। इससे पहले मैंने आपके सामने पेश किया था इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के इम्तियाजात, उन इम्तियाजात में से यही है कि अल्लाह ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का नाम रखा और पैगंबर इस्लाम का अंगूठा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की रिजा बना। आपकी तरबियत रिसालत की आगोश में हो रही है, इस्मत और तहारत की आगोश में, तो ये सब बहुत सारे इम्तियाजात हैं। और इस वाकये के जेल में हमको ये भी नतीजा निकलता है कि देखो वो और होते हैं जो मन्नत मानकर उससे मुकर जाते हैं, मगर अहले बैत अलैहिस्सलाम वो हैं जो मन्नत मानकर उसे पूरा करते हैं। और कुरान मजीद की आयत नाज़िल होती है, यूफूना बिन्नज़्र, ये वो लोग हैं जो नज़्र को पूरा करते हैं, ये वो लोग हैं जो नज़्र को पूरा करते हैं। आज 28 रमजान मुबारक, मैंने मजलिस की इब्तिदा में कहा कि हमको अफसोस है के माहे रमजान मुबारक हमसे जुदा हो रहा है, इसलिए कि मासूम की हदीस है
कि अगर लोगों को मालूम हो जाए कि यह कितनी ज्यादा रहमतों का महीना है और कितनी ज्यादा रहमतें एक रोजादार के इर्द गिर्द घूमती हैं, चक्कर लगाती हैं, तो फिर ये रोजादार कभी नहीं चाहेगा कि माह रमजान मुबारक गुजर जाए, खत्म हो जाए, चला जाए। ये मासूम की नसीहत है अजीजों। और एक नमाजी के बारे में भी मौला की हदीस है कि जब नमाजी सजदे में जाता है तो कितनी ज्यादा रहमतें उसके इर्द गिर्द घूमती हैं, ये नमाजी को नहीं मालूम। जब वो रुकू में जाता है तो रहमतें उसके इर्द गिर्द तवाफ करती हैं, जब वो क़याम की सूरत में होता है तो रहमतें उसके इर्द गिर्द तवाफ करती हैं, मगर ये हमको नहीं मालूम। अगर मालूम हो जाए तो फिर हम भी फरिश्तों की तरह रुकू में ही पड़े रहेंगे, सलावत पढ़ते मोहम्मद वाले। मौला की हदीस मैंने आपके सामने पेश की है। और रोजेदारों, अल्लाह आप हजरात के रोजों को कबूल फरमाए और हम सबकी इस मुख्तसर सी इबादत को कबूल फरमाए, मरहूमिन की मगफरत फरमाए। पालने वाले खुदा, वाकियन ये हकीकत है कि अहले बैत अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल कुरान मजीद के अंदर मौजूद हैं, मगर समझने वाला भी होना चाहिए, समझने वाला भी होना चाहिए। इंशाअल्लाह और बात यहाँ से आगे बढ़ेगी, लेकिन इसके बावजूद भी इनका कसीदा कुरान मजीद पढ़ता हुआ नजर आता है, सालिमों ने उनको सताया, परेशान किया। जनाब मुस्लिम इब्न अकीम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के चचेरे भाई, जब कूफियों की तरफ से खतूत पे खतूत भेजे गए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ कि आका खेतियां सरसब्ज व शादाब हैं, हम आपके मुंतजिर हैं, हमारी नुमाइंदगी के लिए किसी को भेज दीजिए या आप आ जाइए। पहले तो कहा यह कि इमाम आप आ जाइए, हम आपका इंतजार कर रहे हैं। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने वक्त का जायजा लेते हुए, हालात को बेहतर समझने वाले इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने चचेरे भाई मुस्लिम इब्न अकील को कूफियों की तरफ रवाना किया। जनाब मुस्लिम इब्न अकील जब कूफा में आए हैं तो देखिए किरदार कितना सच्चा किरदार होता है, जो सच्चे होते हैं, ना चेहरे पे नकाब है, ना कोई दोहरा किरदार है, बल्कि आप जब इब्तिदा में आए तब भी मुस्लिम इब्न अकील बनकर आए और सफीर हुसैन बनकर आए। लेकिन अल्लाह ने गिरामी, ये हुसैनी वालों का किरदार होता है, लेकिन जो यजीदी किरदार होता है उसका दोहरा किरदार होता है, जाहिर कुछ होता है बातिन कुछ होता है। तो जब उसी कूफे के अंदर यजीद की तरफ से इब्ने ज़ियाद दाखिल होता है तो वो अपने चेहरे पे नकाब डाले हुए है और कूफे के अंदर ये ऐलान करवा रहा है कि बता दो कूफियों को कि इमाम हुसैन आ रहे हैं। तो जब ये ऐलान हुआ तो लोग इस्तकबाल करने के लिए आगे बढ़े। जब इब्ने ज़ियाद दारुल इमारा के पास पहुंचा और लोगों के मजमे को देखा तो एक मर्तबा अपने चेहरे से नकाब उलट दी और उलटने के बाद लोगों ने हैरत की निगाह से देखा, अरे ये तो हम अपने आका का इस्तकबाल करने के लिए आए थे, ये तो कोई और नहीं बल्कि इब्ने ज़ियाद है। तो आपने मुलाहिज़ा फरमाया कि जो हुसैनी होता है उसका किरदार इब्तिदा से आखिर तक सच्चा होता है, एक होता है, किसी को धोखा नहीं देता है, न दगाबाजी करता है। लेकिन जो यजीदी किरदार होता है, आपने मुलाहिज़ा फरमाया इब्ने ज़ियाद ने लोगों को किस तरीके से धोखा दिया है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के एहतराम के पर्दे में कूफे वालों को धोखा दिया है। और एक मर्तबा चेहरे से जब नकाब उलट दी तो कहा कूफे वालों देखो मैं यजीद की तरफ से कूफे का गवर्नर बनाकर भेजा गया हूँ। और उसके बाद उसने वहीं पर कूफे वालों को धमकी दी है, धमकी यही लफ्ज इस्तेमाल करना चाहिए, और ये कहा है कि जो मुस्लिम इब्ने अकील का साथ देगा उसको सीधे कत्ल कर दिया जाएगा। उसके बाद से जो हालात खराब हुए मुस्लिम इब्ने अकील के, जिनके हाथों पर 18,000 कूफियों ने बैत की थी, अदादारों वही जो है वो मुस्लिम इब्ने अकील को तन्हा छोड़ देते हैं। लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का किरदार वही है
जो 18,000 लोगों के बीच में था, और जब आप तन्हा हो गए तब भी आपका किरदार वही है। अकादारो, बस आप इतना अंदाजा लगाएं कि मुस्लिम इब्ने अकील को गिरफ्तार करके शहीद कर दिया गया, और शहीद करने के बाद जुल्म यहीं पे नहीं रुकता है, बल्कि आपकी लाश को छत की बुलंदी से जमीन पर फेंक दिया जाता है अल्लाह। और उसके बाद इब्ने ज़ियाद के हुक्म पर आपके दोनों पैरों को रस्सियों में बांध दिया जाता है, और बांधने के बाद कूफे की गलियों में इधर उधर फिराया जाता है। कितनी ज्यादा बेहुर्मती की जा रही है जनाब मुस्लिम इब्ने अकील के लाशे के साथ। हाय अजादारो हजरत मौलाना, इसीलिए इमाम हुसैन सलाम रास्ते में है, जब कूफे की तरफ से किसी का गुजर हुआ है और मौला से मुलाकात हुई है, तो इमाम ने पूछा, ये बताओ मेरे मुस्लिम इब्ने अकील का क्या हाल है। एक मरतबा उस रहवार ने बताया, मुस्लिम कूफे में शहीद हो चुके हैं, और हालत ये है उनके पैरों में रस्सियां बांध डाली गई है, और कूफे की गलियों में घसीटा जा रहा है। अल्लाह, ये कूफे का मैदान है, ये कूफे की गलियां हैं अदादारो, लेकिन हाय करबला के मैदान में जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शहीद हो चुके अदादारो, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लाशे को घोड़ों की टापों से पामाल किया जा रहा है, जनाबे सैयद साजदीन जनाबे ज़ैनब ये मंजर देख रही हैं और आवाज देती हैं, ऐ शाहे दुलदुल सवार आके अपने लाल को देखो, ऐ मदीने के शाह आके। हमारे तमाम गुनाहाने कबीरा और सगीरा को माफ फरमा, ऐ परवरदिगार इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के ज़ुहूर में तअज़ील अता फरमा, और हम सबको उनके आवाज़ अनुसार शुमार फरमा।